गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है नाउन। नाउन को हम हिंदी में संज्ञा भी बोलते हैं। ओके, तो नाउन को एक्सप्लेन करने से पहले मैं कुछ आई वांट टू आस्क सम क्वेश्चन। ये आप मेरे हाथ में आपको दिख रहा है, ये क्या है? दिस इज चॉप। व्हाट इज दिस? दिस इज चॉप। ओके, एंड व्हाट इज दिस? दिस इज ब्लैक बोर्ड। व्हाट इज दिस? दिस इज नोटबुक। हु आई एम? आई एम अरुण लता एंड आई एम अ टीचर। ओके, नाउ व्हाट इज दैट? That is pen. And what is that? That is door. Okay, so whatever what I have written here, some words I have written, and these words are known as noun. So I can say all naming words are known as noun. Okay, chalk, blackboard, notebook, Arunlata, teacher, fan, door, whatever जो भी नाम है, ठीक है, all naming words को हम in short क्या बोलते हैं? Noun. Okay. So what is noun? A noun is the name of a person. ठीक है, person का नाम, place, the name of a place, the name of a animal, the name of a bird or a name of a thing. That is known as noun. Okay? For example, name of a person. Okay, name of person, for example, my name is Arunlata, Meena, okay, boy, girl, okay, man, woman, all will come under person. Now, name of a place. For example, Hamirpur, okay, Delhi, Mumbai, Agra, and so on. ठीक है, name of a animal, जितने भी animals के names होते हैं, that will come under animals, name of a animals. For example, cow, dog, cat, zebra, lion. Okay, जो भी है वो come under name of a animal. That is noun. After that, for example, bird, owl, parrot, eagle, and so on. Thing में जितने भी सामान होते हैं, जैसे चॉक, टेबल, पेन, बुक, एंड सो ऑन. ओके, सो नाउन में क्या आता है? नेम ऑफ अ पर्सन, जिसमें नाम आ सकता है, ठीक है, वो बॉय है, गर्ल है, जो भी है, विल कम अंडर नेम ऑफ अ पर्सन. नेम ऑफ अ प्लेस, दुनिया में जितने भी प्लेसेस हैं, विल कम अंडर हियर. ओके, नेम ऑफ एनिमल्स, नेम ऑफ अ बर्ड एंड थिंग, ऑल विल कम अंडर हियर. दैट इज कॉल्ड नाउन. नाउन
वी विल डू सम एक्सरसाइज सो दैट आपको और क्लियर हो जाएगा. यू कैन फाइंड आउट द नाउन. ओके, क्वेश्चन है व्हाट यू हैव टू डू, अंडरलाइन द नाउन, अंडरलाइन द नाउन. In the given sentences, okay. अब noun को और clear करने के लिए आपको हमें कुछ exercise करवा रही हूँ. What you have to do? Underline the noun in the given sentences. Number one, number A. Meena has. Meena has two pen. Okay. I have a dog. Now look at this sentence. Meena has two pen. You have to underline the noun. Okay. So Meena is the name of a girl, and she has two pen. उसके पास कितने pen है? Two. And pen is a thing that is also come under noun. So Meena is the name of a person, pen is the name of a thing that is noun. I have a dog, mere paas ek dog hai. So here the noun is dog. Dog is the name of a animal, so here dog is also a noun. You have to underline those nouns that will come under in this sentence. Okay, next sentence. Taj Mahal is in Agra. Okay, so here in this sentence, Taj Mahal is a building name, so this is also a noun, and Agra is the place where it is situated. एक जगह का नाम है. तो आई हैव टोल्ड यू, ठीक है, पर्सन प्लेस. तो दिस इज द नेम ऑफ अ पर्सन प्लेस दैट इज आगरा. सो दिस इज ऑल्सो नाउ, एंड ताजमहल इज ऑल्सो अ नाउ. ओके, नेक्स्ट. बॉयज लाइक टू प्ले फुटबॉल. ओके, बॉयज हैं, दे लाइक टू प्ले फुटबॉल. इन दिस सेंटेंस बॉयज इज द नेम ऑफ अ पर्सन, सो दिस इज ऑल्सो नाउ, एंड फुटबॉल इज द नेम ऑफ अ थिंग. ओके, दैट विल ऑल्सो अ नाउ. ओके, सो कुछ और एक्सरसाइज करते हैं. Here I am writing some words. Okay, for example, parrot. Okay, book, monkey, computer, Reena, Hamidpur. Cow, pen, apple, boy, girl, New Delhi, England, Ganga. Owl and pencil. Okay, here I have written some words. What you have to do? You have to
you have to write these words in proper columns. Here I am writing some columns and you have to write, okay, here name of a person, okay, places, animals, birds and things. स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर कुछ नाउन लिखे हैं, वो आपने फाइंड आउट करने हैं, वो कौन से कॉलम में एंटर करने हैं, ओके? तो फर्स्ट वन इज दैट इज पैरेट, फर्स्ट वन इज पैरेट, पैरेट इज द नेम ऑफ अ बर्ड, सो दिस विल कम अंडर हियर, दैट इज पैरेट, ओके? नाउ बुक, बुक इज अ थिंग, that will come here under thing column. Next one is monkey. Monkey is the name of a animal, so that will come under here, जो यहां पर आएगा animals में. Now next है computer. Computer क्या है बेटा? Is the name of a thing, तो thing में it will come here computer, okay? रीना, रीना क्या है? इज द नेम ऑफ अ पर्सन, इट विल कम हियर. नाउ नेक्स्ट है हमीरपुर, हमीरपुर इज द नेम ऑफ अ प्लेस, दैट विल कम अंडर प्लेस, ये यहां पर लिखेंगे, ओके? नाउ नेक्स्ट है काउ, काउ इज द नेम ऑफ अ एनिमल, ओके? नेक्स्ट है पेन, पेन इज द नेम ऑफ अ थिंग, so this will come under here pen. Now apple, apple is a fruit's name, that will also come under things, apple, okay? Now boy, boy is the name of a person, that will come under persons. Girl is also a name of a person, girl. New Delhi is the name of a place, that is come under places column, okay? Now England is also the name of place, so that will also come here, वो भी place वाली उसमें आएगा column में. Next है Ganga, if I have written Ganga river or Ganga maybe किसी का नाम भी हो सकता है, तो that will come under persons, तो गंगा यहां पर आएगा प्लेस पर्सन्स में, ओके? नेक्स्ट है आउल, आउल इज आल्सो अ नेम ऑफ अ बर्ड, तो दैट विल कम अंडर हियर. एंड पेंसिल इज अ थिंग, दैट विल कम अंडर नेम ऑफ अ थिंग्स. सो स्टूडेंट्स, टू टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज वी हैव डन, फर्स्ट वन वी हैव डन अंडरलाइन द नेमिंग वर्ड्स, ओके? सेकेंड जो है मैंने कुछ नाउन्स लिखे and you have to put that nouns in different columns, okay? So आज हमने आपको सिर्फ ये बताया कि noun क्या होता है. Simple है कि all naming words are known as noun, ठीक है? In short, noun को हम क्या बोल सकते हैं? A noun is the name of a person, ठीक है? Place, animal, bird और थिंग, दैट विल नोन एज नाउन, ओके? तो बेटा आज हम सिर्फ ये पढ़ेंगे, ओके? नेक्स्ट वीडियो में हम टाइप्स ऑफ नाउन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? तो आपने ये घर में प्रैक्टिस करना है, और आपकी जो टेक्स्ट बुक के जो फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड जो लेसन है उसमें आपने एक एक्टिविटी करनी है, आपने यू हैव टू अंडरलाइन द नाउन. जितने भी नाउन्स हर एक सेंटेंस में आते हैं, चाहे वो नेम्स में आए, पर्सन में आए, एनिमल्स, बर्ड्स, थिंग्स, जो भी आए, आपने वो क्या करने हैं? अंडरलाइन द नाउन्स. आपने समझ में आ गया? जो टेक्स्ट बुक है आपकी, उसके फर्स्ट सेकंड थर्ड लेसन के आपने एक एक्टिविटी करनी है, आपने अंडरलाइन करने हैं ऑल द नाउन्स. हर एक सेंटेंस में जो भी नाउन आते हैं उसको आपने अंडरलाइन करना है,
और ताकि आपको क्लियर हो जाए कि नाउन एक्चुअली होते क्या है। और नेक्स्ट वीडियो में हम चलेंगे टाइप्स ऑफ नाउन, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय, हैव अ गुड डे।